हेलो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले। हेलो फ्रेंड्स, आई एम राहुल मापारी एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस मोर क्वेश्चंस ऑफ सीएसआईआर नेट एग्जाम। दो क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि पहला एक सीएसआईआर नेट जून 2017 का क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, और एक सीएसआईआर नेट जून 2016 का क्वेश्चन है। ओके, तो चलिए पहले इस क्वेश्चन को कर लेते हैं और उसके बाद ये क्वेश्चन देखेंगे क्या है। तो ओके, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, लेट कैपिटल एल इक्वल्स टू लिमिट एन टेंस टू इन्फिनिटी ऑफ वन बाय एनथ रूट ऑफ एन फैक्टोरियल, एनथ रूट ऑफ एन फैक्टोरियल, देन एल इक्वल्स टू जीरो, ऑप्शन टू इज एल इक्वल्स टू वन, ऑप्शन थ्री इज L in between 0 to infinity, that means L is finite but greater than 0. 0 is strictly less than L, strictly less than infinity, and L equals to infinity. तो क्या limit होगा इसका? Okay, actually limit ही निकालना है, sequence है और sequence का limit, दोनों question sequence के से ही लिए हैं। तो देखिए यहाँ पे limit क्या हो सकता है इस sequence का। Now see, if we observe the sequence is, suppose an, we denote it by an, so sequence is, can I write this as a 1 by n factorial raised to 1 by n, 1 by n factorial raised to 1 by n, okay. अब देखिए एक result है हमारे पास, एक result है, आप Hadamard formula या Cauchy formula उसे बोलते हैं, limit and tends to infinity of a n raised to 1 by n, यहाँ पे supremum वगैरह लगा हुआ था, right? This equals to limit and tends to infinity, okay, and tends to infinity a n plus 1 upon a n, okay? So ये equal होता है, तो इस ये भी उसी फॉर्म में ए एन, अगर 1 बाय एन फैक्टोरियल लेंगे तो उस रेस्ट टू द पावर 1 बाय एन, तो क्यों ना मैं इसे इस रिजल्ट से सॉल्व कर दूं, क्योंकि इक्वल ही आएगा तो इसका लिमिट निकालना भी सिंपल हो जाएगा, और हमारा ए एन क्या हो जाएगा उस केस में, मैं बी एन लेता हूं यहां पे, ओके, सो बी एन क्या हो जाएगा उस केस में, 1 बाय एन फैक्टोरियल, तो मैं इसका लिमिट निकाल लेता हूं पहले। So bn is 1 by n factorial, so bn plus 1 is 1 by n plus 1 factorial, और इसका अगर लिमिट निकालेंगे हम, लिमिट n tends to infinity an plus 1, so formula an plus 1 लिखा है यहाँ पे, bn sequence लिया है, bn plus 1, so 1 by n plus 1 factorial into upon an, so upon bn, so we get n factorial as n tends to infinity. So what we get, n tends to infinity, n factorial upon, okay, equals to limit n tends to infinity, n factorial upon n plus 1 into n factorial, okay, n plus 1 factorial को हम लिख सकते हैं, n plus 1 into n factorial. So n factorial get cancel and we get 1 by n plus 1, and as n tends to infinity, we know it's goes to 0, that means limit of this is 0, okay. So what we get, if this limit is 0, that means this limit also 0, because limit of this is 0, so limit of this is also 0, so what we get, L equals to this and L equals to limit of this, so L equals to what we get, 0, okay. So option 1 is correct, first option correct is, baki sab incorrect, okay. So aisa simple question ho sakta hai, agar ye aapko ek result bhi pata hai equal hota hai to aap simply solve kar sakte, okay. So ye ho gaya ek question, dusra question dekhenge. CSIR नेट में कभी कभी बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछ लेते हैं और आपको काउंटर एग्जाम्पल की हेल्प से कुछ ऑप्शन डिस्कार्ड करने होते हैं, कुछ सिलेक्ट करने होते हैं, तो उसी कैटेगरी का एक क्वेश्चन मैं मानता हूँ. देखिए CSIR नेट जून 2016 का क्वेश्चन है. क्वेश्चन इज कंसीडर द इंटरवल, ओपन इंटरवल -1 to 1,
and a sequence an, n from 1 to infinity of elements in it, then, मतलब ये जो भी sequence है, इसके element कहां से आएंगे? Open interval minus 1 to 1 से ही आएंगे, उसके बाहर नहीं जाएंगे. तो इस set से element लेना है, इस sequence के. तो option देखते हैं, every limit point of an is in minus 1 to 1. ये perception है, अभी correct है कि wrong है, वो देखना पड़ेगा. Every limit point of an is in close interval minus 1 to 1. The limit points of an can not be minus 1, 0, 1. ये तीन में से कोई भी limit point नहीं होगा इस type के sequence का. किस type के sequence का? जिसके elements minus 1 to 1 open interval से आ रहे. And fourth option is exactly opposite of third. The limit points of an can only be in minus 1, 0, 1. सिर्फ और सिर्फ can only. Okay. तो मतलब होगा कि नहीं होगा ये नहीं पूछा कि हो सकता है. Can only मतलब यही limit point होंगे तीन. ये बिल्कुल नहीं होंगे तीन limit point. और इसका है कि minus 1 to 1 close interval में ही limit point आएंगे. और इसका कहना है कि minus 1 to 1 में ही limit point आएंगे. तो चलिए देखते हैं क्या होगा. option से discard करेंगे कुछ. So first option ने मैं बोला है कि minus 1 to 1 के बीच में ही limit point होगा. So if I give one counter example, अगर उस वो counter example first option को cross कर जाए तो discard कर सकते हैं. चलिए मैं एक sequence लेता हूँ ये first option के लिए. इसमें से element आएंगे. first option के लिए an sequence लेता हूँ 1 minus 1 by n. क्या ये सारे के सारे element उसी interval से आ रहे हैं? वो check करो आप पहले. 1 if we put n equals to 1, so 1 minus 1 0, 0 अच्छा उस interval में है. 1 minus 1 by 2 तो पॉजिटिव है और मतलब उसी इंटरवल में. 1 minus 1 by 3 अच्छा उसी इंटरवल में. तो सारे के सारे एलिमेंट उसी सेट से ओपन इंटरवल minus 1 to 1 से मैंने लिए हैं. लेकिन इसका लिमिट क्या होगा? लिमिट n tends to infinity, what we get? It goes to n tends to infinity, this goes to 0, okay, and this total term goes to 1, right? 1, but 1 does not belongs to minus 1 to 1. Okay, मैंने elements minus 1 to 1 की interval में ही लिए हैं. लेकिन उस sequence का limit point क्या मिला? 1, जो कि minus 1 और 1 के बीच में नहीं है, मतलब इस set में नहीं है. तो मिला मुझे एक ऐसा sequence, so every limit point of an, every limit point वो तो नहीं मिला, discard कर देंगे. Okay, उसके बाद देखिए, a third option देखेंगे हम directly. The limit points of an cannot be minus 1, 0, 1. चलिए इसके लिए तो मैं एक simple sequence लेता हूँ, an equals to 1 by n. ये कहाँ से point है? Okay, यहाँ पे minus 1 to 1 बोला है, minus 1 to 1. Okay, so 0 आएगा, लेकिन 1 नहीं आएगा उसमें, तो elements 1 से नहीं आएंगे. Okay, can I take 1 by 2 n? Now, अभी ये तो सारे एलिमेंट उसमें आ जाएंगे. 1 by n का 1 सिर्फ फर्स्ट एलिमेंट नहीं आ रहा था इसीलिए. लेकिन 1 by 2 n, n equals to 1, 1 by 2 is in that set. 1 by if we put n equals to 2, 1 by 4 है उसमें, 1 by 6 है उसमें. तो सारे के सारे एलिमेंट आ रहे हैं. और इसका लिमिट पॉइंट क्या है? इसका लिमिट पॉइंट क्या है? 0 है, राइट? सो 0 उस, अच्छा यहां पे क्या बोला? द लिमिट पॉइंट्स ऑफ an कैन नॉट बी minus 1, 0, 1. 0 तो मिल रहा है यहां पे. और इसने minus 1 भी बोला, 1 भी बोला, लेकिन जो भी बोला, लेकिन ये नहीं होंगे. तो यहां से एक तो मिला, तो ये ऑप्शन तो वैसे ही सिंपली डिस्कार्ड हो जाएगा, राइट? एक ही ऑप्शन से डिस्कार्ड हो जाएगा. ओके, नो लास्ट वन, द लिमिट पॉइंट्स. ओके, ये क्लियर? कैन नॉट बी 1 तो हमने पहले ही बताया. इसी एग्जांपल में 1 लिमिट पॉइंट हो सकता है, 0 के लिए भी बताया, 0 भी हो सकता है, minus 1 भी हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? यहां पे minus 1 कर दो और plus 1 by n, minus 1 plus 1 by n, ये element भी उसमें ही होंगे और इसका limit point minus 1 है, right? So 0, 1 और minus 1 limit point हो सकते हैं उसी से element से. Last option देखेंगे, the limit points of an can only be in minus 1, 0, 1. चलिए अब तक minus 1 देखा, 0 देखा और 1 भी देखा, तो शायद आपको लग रहा होगा कि ये तीन में से कोई भी limit point आ रहे. तो देखिए fourth option, मैं an ऐसी sequence लेता हूँ, an sequence. चलिए मैं यहाँ पे 1 by 5 ये sequence ले लेता हूँ. You know constant sequence जिसका हर element
वही एक ही सी वन बाय फाइव यू वन बाय और वी कैन से सी बिलोंग्स टू माइनस वन टू वन एंड ए एन इज सी कॉन्स्टेंट सिक्वेंस. तो कॉन्स्टेंट सिक्वेंस का लिमिट पॉइंट क्या होता है, वो खुद ही होता है जो कि इसमें बिलोंग कर भी रहा है, इसमें बिलोंग करता है. तो c तो मैंने यहां पे 1 by 5 लिया, 1 by 4, 1 by 2, 1 by 3, कोई भी कांस्टेंट सीक्वेंस लीजिए वही उसका लिमिट पॉइंट होगा. और ये फोर्थ ऑप्शन में क्या बताया कि कैन ओनली बी इन माइनस वन जीरो वन, ये तीन में से ही कोई लिमिट पॉइंट हो सकता है, बाकी हो नहीं सकते, बाकी सारे के सारे पॉइंट उसके लिमिट पॉइंट हो सकते हैं. और सीक्वेंस क्या है, इसी सेट में से बनाना है, तो इसमें से कोई भी एलिमेंट लूंगा मैं और एक सीक्वेंस बना दूंगा कॉन्स्टेंट, राइट. सो वो उसका लिमिट पॉइंट होगा. तो ये भी ऑप्शन हम डिस्कार्ड कर सकते हैं. ऑप्शन जो करेक्ट है उसको देखने की जरूरत भी नहीं है. ऑब्वियसली बी पार्ट का क्वेश्चन है, बी पार्ट का क्वेश्चन है, एक ही ऑप्शन करेक्ट रहेगा. सो एवरी लिमिट पॉइंट ऑफ ए एन इज इन माइनस वन टू वन. अब आपको मैं एक टास्क देता हूं कि आप ऐसी सीक्वेंस ढूंढ के बताइए कि इसमें उसका लिमिट पॉइंट आता नहीं, सीक्वेंस आपकी इसी में से होनी चाहिए. ओके, आपको मिलेंगी नहीं, यही ऑप्शन करेक्ट होगा. ओके, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए. थैंक यू वेरी मच.